الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. میرے محترم بھائیو بزرگو، رمضان مبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہو گیا ہے اور آج الحمدللہ سب کا پہلا روزہ ہے. اس طریقے سے ہم لوگوں نے پہلا روزہ رکھا ہے، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آخری روزہ بھی اسی طریقے سے عافیت کے ساتھ رکھوائے، اس لیے کہ اللہ کے فضل ہی سے آدمی عبادت کر سکتا ہے. جب تک اللہ کی توفیق شامل حال نہ ہو، چاہنے کے باوجود بھی عبادت میسر نہیں ہوتی، تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کرتے رہنا چاہیے. اور رمضان کا مہینہ خاص طور سے اللہ سے لینے کا مہینہ ہے. ہم رمضان مبارک میں اعمال کی ترتیب بنائیں کہ ہمیں کیا کیا کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ رمضان مبارک کا مہینہ یوں ہی گزر جائے اور جو ہمیں اعمال کرنا چاہیے تھے خاطر خواہ وہ اعمال نہ کر سکیں. ایک ہے عمل کرنا اور ایک ہے عمل کے کرنے کا حق ادا کر دینا. ہماری کوشش ہو کہ ہم عمل کے کرنے کا حق ادا کریں. تو رمضان میں ایک عمل تو روزے کا ہی ہے جو ہم لوگ رکھتے ہیں، اور روزہ رکھنا کوئی مشکل کام رمضان میں نہیں ہے. رمضان کے علاوہ تو مشکل ہو سکتا ہے کہ اکیلا آدمی روزے سے ہے، باقی سارے گھر والے روزے سے نہیں، محلے والے روزے سے نہیں، لیکن رمضان میں جب سب روزے سے ہیں تو پھر روزہ رکھنا کوئی مشکل کام نہیں. اور بڑا بدبخت ہوگا وہ آدمی جو رمضان میں بھی روزہ نہ رکھے. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے حدیث میں فرمایا ہے کہ اگر کوئی آدمی بغیر عذر شرعی کے رمضان کا ایک روزہ چھوڑ دیتا ہے اور نہیں رکھتا تو تمام عمر وہ روزہ رکھتا رہے، پھر بھی رمضان کے روزے کے ثواب اور اس کی عظمت کو نہیں پہنچ سکتا. عذر شرعی ہے تو بات الگ ہے، جیسے کہ عورتیں ہیں ان کے خاص ایام ہیں، دن ہیں، یا کوئی آدمی شدید بیمار ہے یا سفر کی حالت میں ہے، تو شریعت نے ان کے لیے روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی ہے. یا کوئی عورت جو ہے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، روزہ رکھنے کی وجہ سے دودھ نہیں ہوگا اور بچہ اوپر کی غذا نہیں لے سکتا، اس کے لیے شریعت نے اجازت دی ہے. یا کوئی عورت حمل سے ہے اور مسلمان ماہر
दीनदार डॉक्टर ने मना कर दिया है कि रोजाना रखा जाए, शर्त याद रखना, मुसलमान माहिर दीनदार डॉक्टर, तो उसको भी रोजा न रखने की इजाजत है। लेकिन इजाजत होने का मतलब यह नहीं कि बाद में भी रोजा न रखे। ईद के बाद ये लोग अपने रोजों की कजा करेंगे। तो बहुत से लोग जहालत की वजह से या रमजान की अहमियत शायद उनके यहां नहीं है, इसलिए रोजा नहीं रखते। अब तो मौसम भी इतना सख्त नहीं है कि रोजा ना रखा जाए। पहले सुनने में आता था कि औरतें खासतौर से रोजा ज्यादा रखती हैं, लेकिन अब देखने में आता है कि औरतें भी रोजा न रखने में आगे जा रही। बाल लोगों की सोच यह है कि रोजा रखने से हम कमजोर हो जाएंगे, सेहत हमारी खराब हो जाएगी। हालांकि ये रिसर्च हो चुकी है कि साल भर में अगर एक महीने के रोजे रखे जाएं तो सबसे बेहतरीन सेहत उसकी रहेगी। रोजा रखने से सेहत खराब नहीं होती बल्कि सेहत अच्छी हो जाती है। खाने पीने का निजामुल अवकात टाइम टेबल मुतय्यन होने की वजह से हर एक का मैदा और पेट बिल्कुल ठीक रहता है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से साल भर में जो हमारा मैदा खराब हुआ है, जो जिस्म के अंदर खराबियां हुई हैं, अल्लाह ने रोजा दिया कि एक साल में हम महीना भर के रोजा रखेंगे तो हमारे अंदर जो फासिद मादे जिस्म में पैदा हो गए कि जिसकी बुनियाद पर बीमारियां पैदा होती हैं, हम रोजा रखेंगे तो ये फासिद मादे सारे खत्म होंगे और अल्लाह तबारक व तआला रोजे की बरकत से हमें सेहतमंद कर देगा। तो इसलिए रोजा जो है वो सेहत की अलामत है, न ये कि रोजे की वजह से हम कमजोर हो जाए। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम व सलाम की हदीस भी है, तसूमो तसिहो, रोजा रखो सेहत याब रहोगे। अगर रोजे से रोजा रख रहे हैं और अगर कोई बंदा इससे आगे बढ़कर हर महीने में 3 दिन के रोजे रख लेता है, 13, 14, 15 अरबी चांद की तारीख, तो यकीनी तौर पर वो अक्सर बीमारियों से महफूज हो जाएगा, अक्सर बीमारियों से। तो इसलिए रमजान के महीने में कोशिश होना चाहिए कि हमारा कोई भी रोजा फौत ना हो। और अपने घर के अंदर जो भी बालिग हैं उन सबको ताकीदन और सख्ती के साथ रोजा रखने का हुक्म करें। सहाबे किराम का हाल यह था और सहाबियात के यहां अल्लाह के हुक्म की इतनी अजमत थी कि उनके जो बच्चे दूध पीते होते थे गोद में, छोटे छोटे बच्चे, सहाबियात उनका रोजा रखवाती थी। मासूम बच्चे 2 साल के 3 साल के और उनका रोजा कैसे रखवाती थी? और रोते थे तो उनको बहलाने के लिए कुछ चीजें बना लेती थी, खिलौने, उनसे खिलाती रहती थी और पूरा दिन इसी तरीके से उनका गुजार देती थी। ये अल्लाह के हुक्म की अजमत है। हम आपसे नहीं कह रहे आप इतने छोटे बच्चों से रोजा रखवाएं जो मासूम है, लेकिन जो बच्चे 13 साल 14 साल 15 साल के हो गए तो अब उनका तो बेरहम रोजा होना ही चाहिए। हम लोग इंतजार में रहते हैं क्या ये रोजा कुशाई होगी, यानी बाकायदा कार्ड छपेंगे या बाकायदा तौर पर सबको इनवाइट किया जाएगा, दावत दी जाएगी और फिर बच्चे का रोजा रखवाया जाएगा, बच्चा रोजा रखेगा और फिर बच्चे को क्या है तोहफे तहाइफ मिलेंगे। भाई इबादत में रियाकारी ये कहां से? इबादत, रोजा तो इबादत है। अब इबादत में हम अपने बच्चे को रोजा रखवा रहे जब घर में बता रहे कि देखो मेरे बच्चे ने रोजा रखा, बड़ा बहुत बड़ा काम किया, बहुत बड़ा काम किया मेरे बच्चे ने रोजा। अरे सारी सारी दुनिया के बच्चे रोजे रख रहे हैं, आपके बच्चे ने रोजा रखा तो कौन सा कमाल कर दिया? तो इसलिए इबादत के अंदर रियाकारी नहीं होना चाहिए।
जो बच्चा हमारा 13 साल 14 साल 15 साल का हो गया, कोशिश होना चाहिए कि हमारा वो बच्चा रोजा रखे और उसको भी समझाएं कि रोजा रखने की बुनियाद पर अल्लाह तबारक ताला तुम्हें फिट कर देगा, दिमाग को भी, दिल को भी, सेहत को भी और दूसरी चीजों को भी तुम्हारी क्या है, अल्लाह तबारक ताला मजीद ताकत और कुव्वत देगा। तो इसलिए समाज के अंदर हमारे कोई ऐसा नहीं होना चाहिए जो रोजा ना रखे। और फिर अगर हमें मालूम हो कि फला बंदा या बंदी रोजा नहीं रखता तो हमारा उससे इजहार बेजारी होना चाहिए, कम से कम रमजान भर हम उससे बोलना छोड़ दें कि तूने रोजा नहीं रखा है, हम तरगीब दें, नहीं मानते हैं तो बोलना छोड़ दें कि खुदा के हुक्म का बागी नाफरमान है। और अगर कोई खुलेआम खा पी रहा है, अगर हमारे हाथ में ताकत है तो हाथ से भी रोकना चाहिए, हाथ में ताकत नहीं है तो जबान से तो कहना चाहिए कि जो खुदा के अजाब को दावत दे रहा है मजलूम है, तू खुदा का बागी है, तू नाफरमान है, ताकि उसे एहसास तो हो कि मैं गुनाहे कबीरा का इर्तिकाब कर रहा हूं। बिला उदरे शरई के गुनाह रोजा छोड़ करके मैं अल्लाह के अजाब को गोया मोल ले रहा हूं। तो इसलिए ऐसे लोगों से इजहार बेजारी हो जो लोग रोजा नहीं रखते। बहुत से लोग क्या करते हैं, जुमे जुमे को रोजा रखते हैं, कि जुमे के दिन रोजा रख लिया बाकी हफ्ते भर की छुट्टी हो गई, खाली जुमे के दिन रोजा फर्ज है बाकी नहीं, क्योंकि बाकी दिन हमसे रोजा रखा नहीं जाता। जुमे के दिन क्यों रखा गया, जब जुमे के दिन तुमने रख लिया है तो बाकी दिन भी रखने की ताकत है। यह नफ्स की मक्कारी है जिसकी वजह से रोजा नहीं रखा है, यह अय्यारी है जिसकी वजह से रोजा नहीं रखा है। तो इसलिए अगर कोई आदमी मजदूर भी है और वो रोजा रख रहा है तो यकीनी तौर पर उसका सवाब हम जैसे मुल्लाओं से भी ज्यादा है रोजा रखने का, उसको जो अल्लाह तबारक ताला अजर देगा, मजदूरी कर रहा है, ठेला चला रहा है और फिर भी रोजा रखता है, हमारे दसियों रोजों पर उसका एक रोजा भारी होगा। क्यों, इसलिए कि वो मेहनत मजदूरी करने के बाद में शाम तक लबे दम हो जाता है और चूर चूर हो जाता है, फिर भी रोजा रखता है। तो अल्लाह तबारक व तआला के यहां उसूल है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल उजूर बिकदर नुसुबी को, तुम्हें अजर जो मिलेगा तुम्हारे मशक्कत के बकदर दिया जाएगा, जिस अमल में जितनी मशक्कत होगी, होगी का मतलब यह है कि हो रही है, ना कि खुद आदमी ने मशक्कत मोल ली है, यानी कि कोई अमल को हम भारी बनाए, भारी बनाना नहीं है, अगर बन गए अल्लाह की तरफ से और हमारे ऊपर कोई अमल मुश्किल हो रहा है और फिर भी हम उस अमल को कर रहे हैं तो अल्लाह की तरफ से उस अमल पर अल्लाह की तरफ से अजर बढ़ा दिया जाता है, सवाब बढ़ा दिया जाता है। तो इसलिए जो मजदूर तबका है उसका रोजा हम लोगों के रोजे के मुकाबले में अजर के एतबार से बढ़ा हुआ है। और मैं हर साल आप लोगों से अर्ज करता हूं, जो मजदूर लोग हैं, जो रक्षा चलाने वाले लोग हैं, उनके लिए हमें तो यह करना चाहिए कि आज तो पहला रोजा हो गया, रमजान से दो एक दिन पहले ही, दो एक दिन पहले ही उनके घर में रमजान के खर्चे के मुताबिक राशन पहुंचा दे कि भाई तुम रमजान का रोजा रखो, तुम्हारा राशन ये रखा है, ये राशन है रमजान का रोजा, तुम और तुम्हारे बच्चे रखें और ये ऊपर से खर्चा है जो मजीद तुम्हें होगा। अब मान लो उसके घर में 5 बंदे हैं और हमने उसके घर में राशन पहुंचा दिया और वो महीना भर रोजा रख रहा है, हम एक रोजा नहीं रख रहे, 6 रोजे रख रहे हैं, हमें 6 रोजों का सवाब मिल रहा है। क्यों, इसलिए कि वो 5 बंदे जिनका हमने इफ्तार का सहर का नजम किया है उनका सवाब भी हमारे खाते में लिखा जा रहा है। तो जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने वसात दी है उनको चाहिए कि अपनी हस्ब हैसियत 1 2 3 4 5 10
जितने लोगों का वो राशन बना सकते हैं, जो मजदूर तबका है, गरीब है, मिस्कीन है, बेवाएं हैं, ऐसे लोगों की यहां हम क्या करें राशन भरवा दे रमजान में कि तुम अब मजदूरी ना करो, मेहनत ना करो, बल्कि आराम से रोजा रखो, इबादत करो और रोजे का लुत्फ उठाओ। यह हमारी जिम्मेदारी के अंदर दाखिल है। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ये महीना गमखारी का महीना है, हमदर्दी का महीना है। तो हमदर्दी का मतलब क्या है कि हम दूसरों के साथ में हमदर्दी करें, जो जरूरतमंद हैं उनकी जरूरतों को खास तौर से इस महीने में पूरा करने की कोशिश करें। आम दिनों में तो पूरा करना जाहिर सवाब है, लेकिन रमजान के महीने में जहां नफल का सवाब फर्ज के बराबर और फर्ज का सवाब 70 फर्जों के बराबर कर दिया जाए, तो इस महीने में हमें चाहिए कि हम हमदर्दी ज्यादा ज्यादा, खैरख्वाही ज्यादा ज्यादा और गमखारी का सिलसिला ज्यादा ज्यादा क्या करें, राइज करें। बजाय इसके जो मांगने वाले फकरा आते हैं इनको दे रहे इनको दें, लेकिन इससे बेहतर यह है कि जो घराना रोजा रख रहा है और उनके यहां क्या है कसम पुरसी की हालत है, मफलूकुल हाल है, वो अपनी जो जरूरियात हैं उन जरूरियात को भी पूरी नहीं कर पा रहे हैं, हम उनके हाल का तफक्कुद करने के बाद उनकी जरूरियात को पूरा करने की कोशिश करें। तो बहरहाल रमजान के महीने में पहला अमल रोजा रखने का है कि हमारी कोशिश हो कि रमजान में कोई बंदा या बंदी जिसके ऊपर रोजा फर्ज हो चुका है वो ऐसा ना हो कि रोजा ना रखे, और अगर नहीं रख रहा है तो हम तरहीब के जरिए धमका करके, फजाइल बता करके रोजा रखाने की कोशिश करें। इससे बड़ा अजर और क्या हो सकता है कि अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अस्सौमु ली वअना उज्जा बी। अल्लाह ताला फरमाता है हदीस में, अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला फरमाता है रोजा मेरे लिए है और मैं रोजे का बदला हूं, या मैं रोजे का बदला खुद दूंगा, अल्लाह ही बदला हो जाए रोजे का, तो इससे ज्यादा बड़ी नेमत क्या मिल सकती। अल्लाह खुद कह रहा मैं बदला हो जाता हूं, यानी मैं बंदे का हो जाता हूं। हम दुआ मांगते हैं अल्लाह तू हमारा बन जा, हमें अपना बना ले। अल्लाह कह रहा है जब तुम रोजा रखोगे तो मैं तुम्हारा हो जाऊंगा, और जब जिसका अल्लाह हो जाएगा तो जाहिर है सारी कायनात उसकी, सब कुछ उसका है। और दूसरी रिवायत जैसे कि हम सुनते हैं वाना अजसी भी ही, रोजा मेरे लिए है, बंदा रोजा मेरे लिए रखता है और मैं इसका बदला खुद दूंगा। हालांकि नमाज भी बंदा किसके लिए पढ़ता है, अल्लाह के लिए पढ़ता है, जकात भी अल्लाह के लिए देता है, हज भी अल्लाह के लिए करता है, तिलावत भी अल्लाह के लिए करता है, लेकिन रोजे को खास तौर से क्यों कहा कि रोजा मेरे लिए है, इसलिए कि रोजे में आदमी के पास चांस होता है कि तन्हाई में इसको खत्म कर दे। नमाज पढ़ रहा है जमात से इसको खत्म करे, भाई से तो पूरा ही करना है, हज गया है तो हज को करना ही है उसे, लेकिन रोजे में प्यास और भूख शिद्दत की लगी, अकेला घर में है, कोई नहीं है, खाना भी रखा हुआ है, ठंडा फ्रिज में पानी भी रखा हुआ है, कौन मना करेगा उसे, चाहे तो भी रोजा तोड़ दे, लेकिन सिर्फ एक अल्लाह का खौफ होता है कि नहीं मैंने अल्लाह के लिए रोजा रखा है, मैं अपना रोजा खराब नहीं करूंगा। इसलिए फरमाया अस्सौमु ली, रोजा मेरे लिए है कि बंदा मेरे ही खौफ की वजह से और मेरी मोहब्बत की वजह से खाना पीना छोड़ता है, लिहाजा वाना अजसी बिही, मैं ही रोजे का बदला दूंगा। क्या मतलब, फरिश्ते ये तो लिखेंगे हमारे नामे आमाल में इसने 30 रोजे रखे, 30 रोजों पर सवाब कितना मिलेगा, फरिश्तों के बस का नहीं के लिखेंगे, 30 रोजों पर सवाब क्या मिलेगा, फरिश्ते इसको नहीं लिखेंगे, सवाब क्या मिलेगा कौन देगा, ये फरमा अजसी भी, अल्लाह कह रहा मैं दूंगा इसका बदला, मैं लिखूंगा इसका सवाब, फरिश्ते लिख ही नहीं सकते,
یا یہ کہ روزہ اتنی اخلاص والی عبادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا فرشتوں نہیں نہیں تم نہیں اس کا ثواب دو ادھر اس کا اجر نہ لکھو, بندے نے اخلاص کے ساتھ روزہ رکھا ہے میں اس کا اجر لکھوں گا میں اس کا ثواب دوں گا. اور کب دے گا اللہ؟ قیامت میں دے گا. دنیا میں بھی اس کا اجر ملتا ہے قیامت میں دے گا, اور قیامت میں اللہ جب دے گا تو اپنی شان کے مطابق دے گا. قیامت میں اللہ تبارک و تعالی جب دے گا اور عطا فرمائے گا اور اللہ کی رحمتیں جب برسیں گی اتنی رحمت متوجہ ہوگی. حدیث میں آتا ہے کہ ابلیس کے دل میں بھی آئے گا شاید آج میرا بھی کام بن جائے گا, ابلیس کے دل میں بھی آ جائے گا حدیث میں, صحیح حدیث میں کہ شاید آج میری بھی مغفرت ہو جائے گی. اتنی رحمت اللہ کی متوجہ ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ 99 رحمتیں جو اللہ کے پاس ہیں, ایک حصہ جو رحمت کا باقی بندوں میں اور مخلوقات میں تقسیم کیا ہے اس کو بھی لے کر اللہ اپنے 100 رحمت کے حصے پورے کر لے. اب 100 کے 100 کس کے پاس ہوں گے؟ اللہ کے پاس ہوں گے. مخلوقات میں رحمت کا کوئی شمع باقی نہیں رہے گا, اسی لیے نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا, نہ بیٹا ماں کے کام آئے گا, نہ ماں بیٹی کے کام آئے گی, نہ دوست دوست کے کام آئے گا. کیوں؟ جو رحمت تھی اللہ نے نکال لی. 100 کے 100 رحمتیں اللہ کے قبضے میں اور اللہ کے پاس ہیں. اب 100 رحمتوں کے ساتھ اللہ اپنے بندوں پہ رحم فرمائے گا تو کتنا رحم فرمائے گا, کتنا کرم فرمائے گا؟ اس وقت میں اللہ تبارک و تعالی روزے کا صلہ دے گا, روزے کا بدلہ دے گا. کتنا بدلہ دے گا؟ دنیا میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا, من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جو آدمی ایمان اور ثواب کے یقین کے ساتھ روزہ رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. پچھلے سارے گناہ کیا ہو جاتے ہیں؟ معاف ہو جاتے ہیں. تو اس لیے ہم لوگ اپنے گھروں میں جائزہ لیں کہ ہمارے گھر میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو روزہ ایک رکھتے ہیں ایک چھوڑتے ہیں, یا جمعے کے دن رکھتے ہیں باقی 6 دن روزہ نہیں رکھتے ہیں. ہم ان کو نرمی سے یا سختی سے یا فضائل بتا کر کے مکلف بنائیں کہ روزہ رکھنا ہے. ہم گھر کے بڑے ہیں تو کہہ دیں اگر گھر میں رہنا ہے تو روزہ رکھنا پڑے گا, اگر روزہ نہیں رکھو گے تو گھر میں رہنا بھی نہیں, گھر سے نکل لو باہر. یہاں پر سختی کا حکم ہے. ہم نہ معلوم کہاں کہاں سختی کرتے ہیں. اللہ کے حکم کو پورا کرانے میں ہم کیا کریں؟ سختی کریں گے تو اللہ ہمارے ساتھ نرمی کرے گا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.